तो क्या हाल है दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि अपना चंद्रयान 3 लॉन्च हो गया है। उधर से हमको कुछ कंक्लूजन मिला है, हमें एक साउंड मिली है, वो पता नहीं किसकी है, आपको मैं सुनाता हूँ 1 मिनट। ये हमारे इंडिया के लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारा चंद्रयान 3 एविडेंस लाया है। तो चंद्रयान 3 की रहस्यमय आवाज सुनने के लिए आप इस वीडियो पे बने रहे और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इस सीरियस आवाज को मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, तो इसको सुनिए। बिल्लो बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी, बग्गे बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी, बिल्लो बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी नी मेरा मारदा उबाले खून